अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात मैं लेकर आया वजीफा, और वो ये है कि अब सर्दियों का मौसम आने वाला है और मौसम चेंज होने लगा है। इसकी वजह से अब लोगों को और बढ़ती उम्र वालों को खुसूसन खांसी की शिकायत होने लगी, जिसमें बलगम की शिकायत और सीने से खर खर की आवाजें आती हैं और बलगम निकलता नहीं है। ऐसे उसके लिए मैं आपको बताता हूँ एक अमल, और वो अमल क्या है कि आप हज़रात एक लाहौरी नमक लें और हर कंकरी पर 7-7 मरतबा आयतुल कुर्सी आप पढ़ करके दम करें और हर रोज एक कंकरी निहार मुंह खा लिया करें। इंशाअल्लाह अज़ीज बलगम निकल कर बाहर हो जाएगा, खांसी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी।